आपने हेलीकॉप्टर तो देखे ही होंगे और इन्हें देखकर आपको ये जानने की उत्सुकता तो होती ही होगी कि ये आते कितने के हैं। देखिए, एक हेलीकॉप्टर की कीमत अलग अलग चीजों पर बेस्ड होती है, जैसे कि उसका मॉडल कौन सा है, सीटिंग कैपेसिटी कितनी है और उसमें एडिशनल फीचर्स कितने हैं। एक 4 सीटर हेलीकॉप्टर की कीमत 4 करोड़ से लेकर अप्रोक्सीमेटली 8 करोड़ तक होती है, जिसमें आपके रॉबिन्सन R44 जैसे हेलीकॉप्टर है। और एक 6 सीटर हेलीकॉप्टर की कीमत 10 करोड़ से लेकर 15 करोड़ तक होती है। और वहीं आपके 10 सीटर वाले हेलीकॉप्टर की कीमत 30 करोड़ से लेकर 40 करोड़ तक होती है। प्राइस इससे ज्यादा भी हो सकते हैं अगर एडिशनल फीचर्स ज्यादा हो। बाकी लग्जरियस हेलीकॉप्टर की कीमत तो भाई 100 करोड़ से भी